हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अभी हम जा रहे हैं एक बहुत ही अच्छी जगह कुछ फोटोग्राफी करने के लिए। काफ़ी खतरनाक रास्ता है। और अभी हम जाएंगे नदी के पार। और ये है वो जगह, वो वाटरफॉल। बहुत ही अच्छा व्यू है यहाँ पे। और अभी करने वाला हूँ इसकी कुछ फोटोग्राफी। नदी को करेंगे क्रॉस। नदी क्रॉस करके हम पहुँच गए हैं उस जगह पे जहाँ पर हम अपने ड्रोन को उड़ाएंगे। यहाँ पे बहुत ही अच्छा व्यू देख सकते हैं आप। और ये सामने वाटरफॉल। मैं हूँ बिल्कुल नदी के बीचों बीच। और ये हमारा DJI का मैविक मिनी। और अभी करता हूँ इसे मैं तैयार करने के लिए। और हमारा ड्रोन अभी तैयार हो रहा है उड़ने के लिए। इसका कंट्रोलर, इसकी केबल। ड्रोन से कुछ शूटिंग करूँगा वाटरफॉल की। देखता हूँ कैसा व्यू आता है। ड्रोन उड़ने के लिए तैयार। और इस सामने वाटरफॉल। और ये है स्क्रीनशॉट मेरे मोबाइल का। ये है वाटरफॉल का मोबाइल व्यू। बहुत ही अच्छा व्यू है। और ये हमारे ड्रोन का व्यू है। ड्रोन को लिया था थोड़ा नज़दीक वाटरफॉल के। झाड़ियों के ऊपर से पूरा वाटरफॉल साफ हो रहा है। व्यू आता है। और ये है थोड़ा नज़दीक का व्यू। बहुत ही बढ़िया व्यू। पहली बार आया हूँ आइलैंड। हमारे घर से मात्र 300 मीटर की दूरी पे है ये। और यहाँ ऊपर से यहाँ से पानी गिर रहा है, लेकिन काफ़ी झाड़ियाँ हैं, इसकी वजह से पूरा वाटरफॉल ड्रोन में कवर नहीं हो रहा। और ये है पीछे का व्यू पूरी नदी का, बहुत ही बढ़िया। और ये है शमशान घाट जहाँ पे एक चिता जल रही है।
है नदी के नीचे का व्यू। अभी धुआं निकल रहा है शमशान घाट से। मेरे पीछे एक था, जिसकी वजह से मुझे अभी ना होगा पैर दोबारा। मुझे पहले पता नहीं था, अभी तक गुड बाय।